हाउ टू फिक्स एंड्रॉयड मीडिया साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो मीडिया का साउंड है वो यहाँ पर काम नहीं करे आपके एंड्रॉयड डिवाइस पर, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर जो है सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों कभी कभी क्या हो जाता है, कुछ सेटिंग्स के वजह से आपका मीडिया साउंड यहाँ पर काम करना बंद कर देता है। तो कुछ सेटिंग्स है जिसको आप यहाँ पर देखिएगा और आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा और आपका मीडिया साउंड जो है वो भी काम कर जाएगा। ठीक है, लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप जो है चेक अपना जो यहाँ पर स्पीकर है उसको ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये जो मीडिया साउंड का प्रॉब्लम है वो आपके स्पीकर के वजह से भी आ सकते हैं। ठीक है, यदि हार्डवेयर का इशू कुछ भी ऐसा है तो आप सिंपली टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स करवा लीजिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपका स्पीकर तो दूसरा जो चीज़ है उसमें काम करते, सिर्फ मीडिया पर काम नहीं कर रहा है, तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको अलग से सॉल्यूशन देने वाला हूँ। ठीक है, तो उसी की वजह से मैं आपको एक बार कॉन्फर्म करवा रहा था। तो आप चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है, और यदि आपको ऑनलाइन से पैसा कमाना है उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जो है लिंक दे रखा है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। और यदि आपको किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग पर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं ट्विटर पर। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर ये चेक करना है कि हमारा जो मोबाइल है वो डीएनडी मोड पे है या नहीं है। ठीक है, यदि दोस्तों हमारा जो यहाँ पर मोबाइल है वो डीएनडी मोड पे रहेगा तो आपका मीडिया साउंड्स वगैरह सब कुछ ऑफ हो जाएगा। तो आप इसको जो है एक बार डिसेबल कर दीजिए। ठीक है, आपका डीएनडी मोड आप यहाँ से भी कर सकते हैं या फिर आप सेटिंग से जाके भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो मीडिया वॉल्यूम है उसको इंक्रीज करके देखिए। ठीक है, यहाँ पर तो आप दोस्तों यहाँ थ्री डॉट्स पर यदि क्लिक करते हैं तो आपको तीन प्रकार का साउंड मिलेगा। एक है मीडिया का, और दूसरा है यहाँ पर आपका रिंगिंग का, और तीसरा है यहाँ पर आपका अलार्म साउंड। ठीक है, तो अलग अलग प्रकार का साउंड होते हैं, तो जाके आप इसमें इंक्रीज कर लीजिएगा या फिर आप साउंड पर जाइए। यहाँ दोस्तों आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाना है और अपना जो मीडिया वॉल्यूम है उसको इंक्रीज कर लेना है, खुद मैन्युअली आपको इंक्रीज करना होगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर जाइए और आपका जो म्यूज़िक गेम्स मीडिया है उसका जो वॉल्यूम है इसको इंक्रीज़ कर दे। इंक्रीज़ करते ही दोस्तों आपका जो वॉल्यूम का प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा, साउंड आपको सुनाई देना शुरू हो जाएगा। तो आप ये प्रोसेस को फॉलो अप कर सकते हैं। यदि इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है। यदि आपको दोबारा से प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप जाके एक बार अपना खींच वगैरह को साफ़ कर लीजिए। ठीक है, अबाउट फ़ोन पर जाइए। यहाँ अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद स्टोरेज पर क्लिक करें। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद कैश डाटा पर क्लिक करके पूरा कैश डेटा को क्लियर कर देना है, क्योंकि दोस्तों यदि अनवांटेड कैश वगैरह बहुत ज़्यादा जो है स्टोर हो जाते हैं तो आपको प्रॉब्लम आ जाएगा। ठीक है, तो आप जाके दोस्तों चेक कीजिए आपका कैश, उसको क्लियर अप कीजिए। स्पेस को थोड़ा सा स्पेस अप कीजिए और उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल पे यदि कोई बैड एप्लीकेशंस वगैरह इंस्टॉल किया हुआ है तो सब एप्लीकेशंस को जो है एक बार अनइंस्टॉल करें। ठीक है, तो बैड एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल करें यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों हो सकता है आपका कोई एप्लीकेशन जो है आपका इस साउंड यहाँ पर यूज़ कर रहा हो। तो उसके लिए दोस्तों आपको रिसेंट बटन पर क्लिक करके जितने भी एप्लीकेशंस ओपन है सबको क्लोज कर देना है। तो सबको क्लोज करने के बाद और सबको सब जो बैड एप्लीकेशन है उनको अनइंस्टॉल करने के बाद आप जो है मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके अपना जो वॉल्यूम है उसको चेक कीजिए। ठीक है, आपका जो मीडिया साउंड है वो काम कर जाएगा। तो यदि इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है। यदि आपको दोबारा से प्रॉब्लम आ रहा है तो अबाउट फ़ोन पर जाए और सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लें, तो इससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो मीडिया साउंड काम नहीं करने का सिर्फ यही सब सॉल्यूशंस यहाँ पर है। इससे दोस्तों प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्व होगा। बाय एनी चांस प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आप हमें कमेंट डाउन करके पूछ सकते हैं या तो फिर आप हमें कमेंट डाउन करके बता दीजिए कि आपको किस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, आपको एग्जैक्ट जो प्रॉब्लम आ रहा है वही हमें बताना है। साथ ही साथ दोस्तों यदि आप हमें ट्विटर पर मैसेज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।